अच्छा, किसी किसी को दोनों एक काम साथ होते हैं, कोलाइटिस भी और कॉन्स्टिपेशन भी। कभी कब्ज कभी दस्त, कभी कब्ज कभी दस्त, वो झूलते रहते हैं। स्वर्ग और नरक के बीच में दुकान खोल रखी है उन्होंने, कभी इधर देखते हैं कभी इधर देखते हैं। कुडजारिष्ट और अभयारिष्ट दोनों पी लेना, 4-4 चम्मच दवा ला, ठीक। या किसी किसी को द्राक्षासव बड़ा अनुकूल जाता है, उससे खून भी बढ़ता है, क्योंकि कोलाइटिस वालों का खून भी कम हो जाता है। खाया पिया लगता ही नहीं, जो खाते हैं खाना पैखाने में निकल जाता है, यही तो कोलाइटिस है। अभयारिष्ट या कुडजारिष्ट दोनों साथ मिला के पी लेना, कब्ज दस्त दोनों जो बार बार होते हैं। या द्राक्षासव पी लेना। द्राक्षासव के तो 3 बड़े लाभ है। नींद बहुत अच्छी आती है, खून बढ़ जाता है, ताकत आ जाती है। और किसी की दारू पीने की इच्छा होती है बार बार, बियर, और एडिक्शन होता है ड्रग, बियर का, वाइन, वो नशे की आदत भी छूट जाती है। पेट अच्छा, खून बढ़ेगा, नींद अच्छी आएगी, दारू पीने की आदत छूट जाएगी, इम्यूनिटी अच्छी हो जाएगी। द्राक्षासव पी